अस्सलाम वालेकुम संगियों के हाल चाल ने वालों ठीक ठाक हो जनाब। आज सरगीनी बारिश लगी टैक्सले ने वेज टैक्सले एक और ख़बर कि ठंड दोबारा आ गई जिस स्वेटर पहले रख है उस दोबारा कढ़ने पैसों लेकिन साड़ियाँ बनैना शनैना तो चरोकियाँ पैक हो गई। तो अज जड़े सीएं जी निकले उन्होंने कौन कड़े मामूली जी पतली जी एक स्वेटर लगी तो बस आ रहे हैं। तो हूँ वैसा दुकाना मैं आखा दुकाना तो मैंने पहले तुसा थोड़ी जी झलकी शलकी शहर नहीं दस के ना और इतने जी बारिश शारिश भी होनी वो भी नाल तुसा दस के ना क्योंकि फिर सारी तैयार ज़ाहिर बिजी हो दुकाना से ही उसा फिर अगर पिछले तो ना बन सकना दो त्रै तड़े जरा बिजी हैं दुकाना तो उस तो बाद फिर इदियों बाद वीडियो ही वीडियो फिर के मसला है। अच्छा संगियो तो ना के ख्याल है वो 29 रोज़े हो सुन या 3 हो सुन ज़्यादातर तो असाने पास एक रोज़ा जड़ा ना वो असी खा ही छोड़ने होने हैं। तो खाने पीने तो तुसा पता सीन भी तकड़े हैं वो भावें रोज़ा होए भावें रिश्वत होए भावें कोई और शह होए खाने ने असी बड़े तकड़े हैं। तो बारिश लगी आज मैं आखा जरा स्लो मोशन वाली तुसा वीडियो बना के दसा ना सारिया चीज़ां भी तुसा नाल निखरी नज़र आउन सामने वाजे तौर से तुसा पता चले बारिशा नहीं एक जी कणी न टहनी तुसा नज़र आवे। तो उस अलावा खबर ये जनाब आली कि मैं ईदी नमाज इंशाअल्लाह मरकज़ी ईदगाह ते पढ़ने की कोशिश करसा उत्थे कोई वीडियो भी तुसा लाइव नमाजा नहीं भी दस छोड़सा नमाजा च खड़ने तो पहले जरा ना ऐसा लासा स्टैंड होते स्टैंड ते ला के जनाब अली ऐसा रख छड़सा साइड होते तो फिर नमाज उस्तादा नाल शुरू हो सी तुसी लाइव जरा ना ईदनी नमाज टैक्सला तो इंशाअल्लाह ताला तकसो ते तको गड्डियां चांपियां करनियां और सुबह ना नेरा ही पे है इन लगना जो नमाशा होने वाली गड्डियां दी लाइटां भी लोगों ला के दियां तक अमरूद ते सेब ते खखड़ियाँ तो ये ते वो सारा कुछ इतने पे है सजे कुछ होले तो कहने ना तो ये कि आज ज़बरदस्त किस्म का जड़ा ना मौसम टैक्सले ने बने हैं। यह जहा मौसम जड़ा रोज़ नहीं आना किधरे आना है। बहरहाल अज ना जड़ा भी ला गया माशाल्लाह वो तो ठंडा यख हो गया माँ पे सी लगा आपे बचासो एहतियाती तदबीर करसो उत्ते कुछ ना कुछ करके जड़ा ना बाहर निकलना ने ठंडी या हवा ने तो गर्मते हो के बाहर ना निकलो क्या सिर या टांगा पकड़ियाँ भी नहीं कस चढ़ भी नहीं और कोई बीमारी हो भी नहीं इन्होंने चीज़ों तो जरा तुसा करनी है परहेज़ हो परहेज़ आखने ने इलाज तो बेहतर होनी मैं तो आखना यार एहतियात जड़ा बेहतर है नहीं जो फिर जे सिर पकड़ के बैठे रहो ध्याड़ी ईदी ने कुछ रह गए 2 या 3 तो ईद तो कम अज़ कम सही टाइट करके गुजरे ना बीमारी विच ना गुजरे। बाकी रही गल सब्जियां नहीं मंडियां नहीं दूआ त्रीआ वो ईदियों बाद इंशाल्लाह फिर तुसा दसा उन्होंने वीडियोज़ भी तो ईदी तो अगले तड़े एक बड़ी अच्छी जही मैना सारे असा संगियां वो वीडियो भी तुसा तकनी ना सिर्फ तकनी है बल्कि सुननी है खूबसूरत एरिए सुन खूबसूरत जाइयाँ सुन उन्हें जनाब अली वेन के कुकिंग करसा खाना पीना करसा उठे फनी वीडियो भी बनासा जान कुछ असी आने वाली वीडियो च तो फिर फनी वीडियो भी इदियों बाद इंशाल्लाह आया करसूँ क्योंकि फनी वीडियो मरो काफ़ी टाइम चाहिए होना है स्क्रिप्ट बनाना लिखना ये वो पूरी टीमा बहना होना है क्योंकि वो तो कल्यों नहीं बन सकनी जी फनी वीडियो नहीं 2-3 वीडियो बन में नहीं कल्यों आए खबर नहीं हो टुरनो फिरनो वेन के तुसा सैर करा छोड़ो गली महले नहीं और 2-3 चीज़ा नहीं चाहिए नहीं वो तो इंज भी बन में नहीं उन्होंने कोई मसला नहीं होना जी फनी होनी ना इस जनाब आली तुसा काफ़ी ज़्यादा मेहनत दरकार होनी काफ़ी ज़्यादा जड़ा ना जनाब आली ठंड हो गई और स्वेटर ने भी ज़रूरत भी पहनी तो बारिश भी जड़ी है चम छम लगी गड्डियां चढ़ियां सवेले ही काफ़ी रश जड़ा टैक्सले पै गई। बहरहाल
ये सारिया चीज़ां भी नालों नाल ही सुनना जी, रश तो ये तो वो ज़ाहिर है हुण ध्याड़े ईद ने नेड़े आ गए, रशा तो आपे सुन ये तो जरूरी हो गई रशा। इस टाइम मैं खलोता अजर मरहूम समोसा साज नहीं दुकाना ने बिल्कुल कोल, उत्थे अजकल सीजन दी चीज़ां लगी होंदियां, समोसे पकौड़े अमरसे जलेबियाँ पकौड़ियाँ ये वो जो भी जिन्हें अफ्तारी में साजो सामान होना है वो सारा ऐसे अवेलेबल होना है।